हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने एमआई का एडेप्टर या चार्जर रिव्यू करने जा रहा हूँ। इसे देखते रहिए आपके सामने। इसे मैंने आज फ्लिपकार्ट से मंगाया है। ये देखिए लोगो करने जा रहा हूँ। ये रहा चार्जर, ये रहा एमआई की ब्रांड, देख लीजिए। ये काफ़ी अच्छा पैकिंग किया गया है। देखिए यहाँ पे ड्रेस वगैरह सब, एयरपोर्ट सब। ये है इसका बिल। ये देखते हैं बिल में क्या है। बहुत बढ़िया से कवर किया गया है। देखिए ये रही फ्लिपकार्ट से, जिसे मैंने 439 रुपये पर खरीदा है। आप देख सकते हैं ये उसका सिग्नेचर। ये आइए देखते हैं चार्जर में कैसा चार्जर है। ये रहा चार्जर एमआई का। ये देखिए यहाँ पर इसका लोगो होगा स्वामी, यहाँ पे है। ये पार्ट 1 है, फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। ये इसका कोड हुआ, ये देखिए। ये उसके अंदर इसका बताया गया है क्या यूज नहीं करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही करने जा रहा था।